हेलो फ्रेंड्स, पुरानी से पुरानी खांसी भगाने का फार्मूला सितोफलादी चूरन। सितोफलादी चूरन लेने का तरीका: 1 चम्मच सुबह शाम शहद में मिलाकर बड़ों को देते हैं। 5 साल से लेके 10 साल तक के बच्चे के लिए यह चूरन आधे चम्मच शहद में मिलाकर सुबह शाम दे सकते हैं। और साथ में हम गिलेलिंटस सिरप को लेते हैं तो मरीज को और जल्दी फ़ायदा मिलता है। गिलेलिंटस सिरप लेने का तरीका: बड़ों में 10 ml सुबह शाम, बच्चों में 5 ml सुबह शाम। सिरप लेने का तरीका यह है कि हमें सिरप लेने के बाद आधे घंटे तक कुछ भी खाने में नहीं लेते हैं, यहाँ तक कि पानी भी नहीं पीते हैं। इस सिरप की जो कीमत है वो मात्र 114 रुपये 99 पैसे है। ये सिरप आपको कहीं भी मिल सकता है। कृपया चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। लाइक और कमेंट्स ज़रूर करें। धन्यवाद।